कितना दूर है और हमें बहुत देर लगेगी तो है। हमने के लिए मास्क भी लगा लिया और वो बहुत बड़ी भी है, उधर बहुत सारी चीजें हैं। उधर एक बड़ा सा डॉग भी मैंने पहले देखा। वहाँ पे टाइगर भी होता है, डॉग भी होता है। चले आ जाए, अब हम चलते हैं, आप हमारे साथ ही रहेगा। बहुत प्यारा है और बहुत सारी छठी वहाँ पे चली रही है तो मुझे मजा आ रहा है। मोटर बाइक होगा जुगाड़ इस पीछे मुझे तो साइकिल को ही बाइक बना दिया था। बड़ी सीट है, अभी हमारा हाथ भी हाथ तक नहीं हुआ। ये देखिए हम आगे मैं तो थक गया अब इधर आगे तो कोई आगे है वो तो आगे तक फटाफट बहुत सारी कैटियां हैं, कैसी सेक्शन है, व्हाइट है, ये ब्राउन ब्लैक ग्रे है, व्हाइट है, ये कितनी व्हाइट है, थोड़ी छोटी है, उसका बेबी भी है, ये व्हाइट है, ये कैसी व्हाइट है, ये किसकी आँख ब्लू है और ये किसकी आँख येलो है, ये कितनी नहीं, ये देखिए ये किसकी आँख ब्लू है और एक येलो है, ऑरेंज टाइप है, वो देखे ये देखिए ये देखिए आप कितने किस्म के बाल जो हमारे पास आए टकली हो गया अभी ये यहाँ पे रैपिड के प्यारे प्यारे देखे बेबी है। हमारा रैपिड तो हमने देखे था, ये मोटा है, इसकी मम्मा ये है और बाकी उसके 4 बेबी है, 4 बेबी दिए हैं हमें। और ये यहाँ पे वो है, यहाँ पे और भी है, और यहाँ पे यहाँ भी है, और यहाँ पे लंबी कतार वाली बस दबा वहाँ पर ये पकड़ के आती है देखिए यहाँ पे ब्लैक व्हाइट रैबिट के बच्चे भी हैं, ये ब्राउन और व्हाइट है और यहाँ पे छोटा घोड़ा मुर्गी है और ऊपर किचन है। देखिए यहाँ पे डॉगी की पपी है, पपी है, बड़े सारे हैं। और पिछले का तोड़ के बाहर निकलने की कोशिश भी कर रहा है। ये देखिए यहाँ पे छोटी बड़ी 8 साइज की मुर्गी है, ये यहाँ पे छोटी
ये देखिए यहाँ पे कितने सारे पटेल हैं। ये देखिए यहाँ पे कितने सारे पटेल हैं। कितने सारे हैं। सारे के सारे पटेल हैं। इसके ऊपर भी सारे पटेल हैं। नीचे भी सारे पटेल हैं। उसके नीचे भी सारे पटेल हैं। पटेल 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 पटेल। यहाँ पे देखो पपी भी है। ये भी है। भाई बैग लग रहा है। उसके पीछे भी बड़ा डोगी है। ये देखिए यहाँ पे टक के बच्चे कितने प्यारे हैं। ये हमारे पास खेल की रात हम लेके आए थे लेकिन उसमें से 5 बच्चे हैं। वो भी बड़े बड़े। ये है अरसल। ये है अरसल। नींद आ रही है। ये देखिए हमें अंडे भी आते। बहुत सारे